देख रहे हो कितना मिस फायर कर रहा है इंजन। बस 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 भाई क्या हो रहा है भाई, जैसा लग रहा है पूरा पानी आ रहा है पेट्रोल की जगह पे। तो ये गाइस एक बार फिर से स्वागत है हमारी इस वीडियो में। तो आज हमारे पास जो गाड़ी आई है टाटा टियागो BS4 पेट्रोल वेरिएंट। प्रॉब्लम क्या है, गाड़ी में वाइड स्मोक की प्रॉब्लम है और गाड़ी में मतलब माइलेज नहीं है, मतलब मिसफायर, इसका इंजन मिसफायर हो रहा है और पिकअप भी बिल्कुल भी नहीं है गाड़ी के अंदर। टाटा टियागो BS4 इंजन पेट्रोल वेरिएंट। चलते हैं, मैं आपका इंजन कंडीशन दिखाता हूँ कि इंजन का कंडीशन कुछ कैसा है। ये गाड़ी है हमारी, ये इंजन है। सबसे पहले मैं इसका कूलेंट चेक करता हूँ। कूलेंट चूँकि इसमें ग्रीन वाला पड़ा हुआ है, जबकि टाटा मोटर्स की गाड़ी है तो इसमें लाइट ब्लू कलर का कूलेंट आएगा। तो फिर भी सही है, चलेगा, कोई बात नहीं। इसका इंजन ऑयल एक बार चेक करता हूँ मैं। इंजन ऑयल भी सही है, लेवल वगैरह सही है सब। तो इसमें प्रॉब्लम है तो उसको चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप। एक्चुअली वाइट स्मोक प्रॉब्लम आ की रही, प्रोसेस से चेक करने का मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं इसका स्पार्क प्लग खोलूँगा कि स्पार्क प्लग का कंडीशन कैसा है, एंड आपको वीडियो में दिखाता हूँ। ये इसका इग्निशन कॉइल है। ये लगता है गाड़ी के अंदर चूहे भी है, देख रहे हो, गाड़ी के अंदर चूहे भी आए हुए हैं। तो इसका वायरिंग भी हमको एक बार चेक करना पड़ेगा, कहीं वायरिंग से तो नहीं पंगा इधर। तो स्पार्क प्लग में खोलता हूँ इसका। एक नंबर का नहीं खोल रहा है क्योंकि नीचे से इसका जो है ना वो साथ में पूरा निकल रहा है, तो थोड़ा खोलने में प्रॉब्लम दे रहा है। तो पहले 2 नंबर 3 नंबर का देखता हूँ मैं क्या कंडीशन है। 1 नंबर का खोल नहीं रहा था तो इसके साथ में ही आ गया पूरा, यहाँ से खुल नहीं रहा था। ठीक है, इसको मैं बाद में कुछ भी एयर लाइट लगा के सील कर दूँगा, बन जाएगा, कोई बात नहीं। और बाकी 2 नंबर और 3 नंबर का खोल लिया है, अभी 1 नंबर का खोल रहा हूँ। और स्पार्क प्लग का कुछ कंडीशन ऐसा निकला है। बॉस का स्पार्क प्लग है इसमें, और स्पार्क प्लग का कंडीशन ये हमारा 1 नंबर का है और 2 नंबर का है और ये 3 नंबर का है। तो 1 नंबर 2 नंबर में तो फायरिंग इसका बराबर हो रहा है, जो कंबसन हो रहा है ना 1 नंबर 2 नंबर सिलेंडर में बराबर हो रहा है, क्योंकि स्पार्क प्लग देख के ही मालूम पड़ रहा है पूरा सूखा पड़ा हुआ है और ये थोड़ा भीगा पड़ा हुआ है। और इसमें ना ऐसा पेट्रोल जैसी मतलब पेट्रोल की बदबू भी आ रही है। तो मेरे को ज़्यादा करके डाउट जा रहा है इसके इंजेक्टर पे, कि इसका इंजेक्टर पे डाउट जा रहा है 3 नंबर, क्योंकि स्पार्क प्लग जो है ना कुछ ऐसा निकला है, इसमें बराबर कंबसन नहीं हो रहा है। तो 3 नंबर सिलेंडर का जो इंजेक्टर है ना उस पे डाउट जा रहा है, क्योंकि ये मतलब जो भी स्प्रे कर रहा है ना कंटिन्यू कर ही रहा है, इसके वजह से यहाँ पे कंबसन नहीं हो रहा है और गाड़ी वाइट स्मोक मार रही है। क्या होता है ना, जब भी पेट्रोल और एयर बराबर वहाँ पे कंबसन नहीं होगा, पेट्रोल अच्छे से जलेगा नहीं, तो गाड़ी हमारा परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहेगा और गाड़ी में वाइट स्मोक की प्रॉब्लम भी आ जाएगी। तो उसको चेक करूँगा मैं। तो कैसे चेक करते हैं वो भी बताता हूँ मैं। अभी मैंने तीनों स्पार्क प्लग खोल लिया हूँ और इस कंडीशन में मैं गाड़ी को क्रैंक करूँगा। क्रैंकिंग करते टाइम मालूम पड़ जाएगा कौन सा इंजेक्टर इसका, मतलब इंजेक्टर हम यहाँ से नहीं खोलेंगे तब भी हम लोग को मालूम पड़ जाएगा कि कौन सा इंजेक्टर डायरेक्ट हुआ है, जिसकी वजह से हमारा गाड़ी में पिकअप लो है और माइलेज नहीं है, वाइट स्मोक की प्रॉब्लम है, पता चल जाएगा। जो चलते हैं गाड़ी को क्रैंक करते हैं एंड उसके बाद इसको निकाल के भी आपको बताऊंगा कि कैसे चेक किया जाता है। ठीक है, हाँ क्रैंक करो। बस वापस करो।
बस हाँ वापस से करो, बस बस। तो जैसा कि देखिए फ्रेंड आप मतलब 1 नंबर 2 नंबर सिलेंडर में कुछ भी ऐसा मतलब लग नहीं रहा था कि यहाँ से कुछ निकल रहा है, और 3 नंबर में लग रहा था यहाँ से वाइट कलर का कुछ निकल रहा है, तो वो हमारा पेट्रोल उड़ रहा है। क्या हुआ ना, यहाँ पे 3 नंबर का जो हमारा इंजेक्टर है ना वो डायरेक्ट हो गया है, मतलब लीक हो गया वो, तो वहाँ से ज़्यादा मतलब फ्यूल आ रहा है सिलेंडर के अंदर, जिसकी वजह से हमारा कंबशन नहीं हो रहा है और गाड़ी में वाइट स्मोक की प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से हमारा गाड़ी में पिकअप और माइलेज ड्रॉप हो रहा है। तो और देख रहे हैं यहाँ पे कितना गीला पड़ा हुआ है, पूरा पेट्रोल पड़ा हुआ है देखिए, और ये प्रॉपर सही है, 1 नंबर 2 नंबर प्रॉपर सही है। तो हम चेक करेंगे अभी अपने को तो मालूम पड़ेगा कौन सा मतलब इंजेक्टर में फ़ॉल्ट है। 3 नंबर इंजेक्टर में फ़ॉल्ट ही है, 1 नंबर 2 नंबर हमारा प्रॉपर काम कर रहा है। एंड अभी चेक करेंगे इसका वायरिंग, कि वायरिंग में प्रॉब्लम है, इसमें कहीं इसको डायरेक्ट तो नहीं कर दिया, तो चेक करेंगे उसको कैसे चेक किया जाता है वो भी बताता हूँ आपको। तो अभी हम लोग क्या कर रहे हैं ना, इसका जो इंजेक्टर का कपलर है उसको चेक करेंगे। इसके लिए मैंने एक बल्ब लिया है, इसमें जब भी हम क्रैंकिंग करेंगे ना इसमें पल्स आना चाहिए, क्रैंकिंग के टाइम पे पल्स आएगा ना, इट मीन्स हमारा वायरिंग जो भी इसे हम करंट सप्लाई कर रहा है वो प्रॉपर है। चलो क्रैंक करो, पानी आ रहा है भाई यहाँ से, ऐसा लग रहा है, लेकिन ये पेट्रोल ही है, पानी नहीं है। अपना जो 3 नंबर का इंजेक्टर है ना पेट्रोल का, पूरा टोटली डेड हो गया है, वहाँ पे डायरेक्ट हो गया वहाँ से। तो हमने यहाँ पे वायरिंग वगैरह सब चेक कर लिया है, ईसीएम से जो भी इसका वायरिंग मतलब करंट आता है, जितना करंट आना चाहिए प्रॉपर आ रहा है। तो हम इसका इंजेक्टर चेंज करेंगे और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। इंजेक्टर चेंज करने के बाद गाड़ी को देखेंगे इसका प्रॉब्लम ख़त्म होता है कि नहीं। तो ये इंजेक्टर है हमारा पेट्रोल का, 1 नंबर 2 नंबर और ये 3 नंबर है, ठीक है। रिंग में प्रॉब्लम क्या होता है ना, जब ईसीएम इसको कंटिन्यू करंट सप्लाई करने लगता है, तो ये कंटिन्यू यहाँ पे फ्यूल निकलने लगता है। तो इसमें करंट कभी आना चाहिए जब इग्निशन ऑन करेंगे, उसके बाद क्रैंकिंग करेंगे या फिर गाड़ी चालू रहेगी तभी इसमें करंट आएगा, उसके अलावा नहीं आएगा। इग्निशन ऑन पे भी हमेशा ये गाड़ी जब क्रैंकिंग करते हैं या फिर गाड़ी चालू करते हैं तभी इसमें करंट आता है, वो भी ईसीएम के थ्रू। तो चेक करना पड़ेगा कहीं ये डायरेक्ट तो नहीं हो गया। तो सबसे पहले ये हमने इंजेक्टर निकाला है बाहर, तो ये 3 नंबर का इंजेक्टर है और 1 नंबर और 2 नंबर का, ठीक है। तो ये हमारा लीक हुआ है, इसको चेक कैसे करेंगे वो भी मैं बताता हूँ। बहुत एकदम सिंपल तरीका है ये चेक करने का। तो नंबर का चेक करते हैं। तो ऐसा आपको एक WD-40 लेने का और इसके अंदर स्प्रे मारने का, प्रेशर के साथ मारने का, और ऊपर के मार, तो यहाँ से ना आना नहीं चाहिए। मार बराबर मार, ये देखिए, देख रहे हो यहाँ से पूरा बाहर आ रहा है। देख रहे हो यहाँ से लीक कर रहा है, इसका मतलब जो हमारा ये 3 नंबर का है ना ये पूरा ख़राब हो गया है। इसके वजह से यहाँ पे कंटिन्यू पेट्रोल आ रहा है और गाड़ी के अंदर हमारा माइलेज ख़राब हो गया और गाड़ी एक्सीलेटर रिस्पॉन्स नहीं कर रही है और पिकअप ड्रॉप भी हो रहा है और गाड़ी वाइट स्मोक भी मार रही है। मार ये सही है, सही है। तो ऐसा आप चेक भी कर सकते हैं, और भी चेक करने का तरीका है, लेकिन आप इजीली ऐसा चेक कर सकते हो। तो इस गाड़ी में हम एक चेंज करके देखेंगे, उसके बाद गाड़ी को चालू करेंगे, ठीक है। तो वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।